हाँ दोस्तों, आपको बनमाली इलेक्ट्रॉनिक में आपका स्वागत है। आप जो देख रहे हैं ये जो है ये वायर का ये बोरा में वायर है। 4 mm है, 6 mm है, 8 mm है। इसमें देखिए डल्डा पाइप है जो घर का अंडरग्राउंड वायरिंग करने के लिए काम आता है। अभी मंगाए हैं, अभी आया है मार्केट से। देखिए इधर भी है, ये पहले पुराना वाला है। ये जो थोक है ये जो है अभी अभी मार्केट से आया है। ये देखिए अभी वायर का ही हम थोक है। ये डल्डा पाइप वायरिंग के लिए यूज़ आता है। आप बनमाली इलेक्ट्रॉनिक में से आके ले सकते हैं अगर आमने सामने से है। ठीक है दोस्तों, बाय बाय। यही मेरे को दिखाना था कि अंडरग्राउंड पाइप आज आया है मैं मार्केट से। ठीक है दोस्तों, बाय बाय।